चलिए बच्चों, आज हम बर्ड्स नेम पढ़ते हैं। बर्ड्स मीन्स पक्षियों के नेम ना। हाँ, स्टार्ट करते हैं। बोलिए। BAT बैट। बैट मीन्स चमगादड़। COCK कॉक। कॉक मीन्स मुर्गा। CRANE क्रेन। क्रेन मीन्स सारस। CROW क्रो। क्रो मीन्स कौवा। COCKO कुक्कू। कुक्कू मीन्स कोयल। DOVE डव। डव मीन्स फाख्ता। OWL आउल। आउल मीन्स उल्लू। VULTURE वल्चर। वल्चर मीन्स गिद्ध। STORK स्टार्क। स्टार्क मीन्स बगुला। PARROT पैरट। पैरट मीन्स तोता। PEACOCK पिकॉक। पिकॉक मीन्स मोर। SPARROW स्पैरो। स्पैरो मीन्स गौरैया। DUCK डक। डक मीन्स बतख। EAGLE ईगल। ईगल मीन्स चील। FLAMINGO फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो मीन्स राजहंस। HEN hen। hen मीन्स मुर्गी। MYNAH मैना। मैना मीन्स मैना। PIGEON पिजन। पिजन मीन्स कबूतर। QUAIL क्विल। क्विल मीन्स बटेर। SWAN स्वान। स्वान मीन्स हंस। WODPECKER वुडपीकर। वुडपीकर मीन्स कठफोड़वा। PRTRIDGE पैट्रिस।
पैट्रिज मीन्स तीतर, OSTRICH, ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग, KINGFISHER, किंगफिशर। किंगफिशर मीन्स किंगफिशर, रामचिरैया भी बोलते हैं। SKYLARK, स्काईलार्क। स्काईलार्क मीन्स चकवा। स्काईलार्क मीन्स चकवा। आप इसको यहीं पर वीडियो पुश करके ये पूरा आप नोट डाउन कीजिए। धन्यवाद।